नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रबल अग्रवाल राधा कृष्ण होम्यो क्लिनिक रामपुर से। आजकल हम देख रहे हैं कि सांस की परेशानी लोगों में काफ़ी हो रही है, क्योंकि ये इतना धुंध वाला मौसम और पॉल्यूटेड मौसम है, जिसकी वजह से लोगों को सांस लेने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। चलने फिरने में भी सांस फूल रही है, थोड़ा सा काम कर रहे हैं तो वो थक जा रहे हैं, उनकी सांस फूल जा रही है। तो इस सब के लिए हमारी होम्योपैथिक में एक बहुत ही अच्छी ब्रोंकोडायलेटर आती है, जो कि आपकी सांस की समस्या को खत्म कर देती है और आपके लंग्स को हेल्दी करती है। इस मेडिसिन का नाम है एस्पिडोस्पर्मा। एस्पिडोस्पर्मा, क्योंकि अगर आप 10-10 बूंदे आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 3 बार रोज़ाना लेंगे, तो आपकी सांस से जुड़ी दिक्कत खत्म हो जाएगी और आपको काफ़ी हद तक आराम मिलेगा। धन्यवाद।